बच्चों, आज हम लोग पेपर बोट बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पेपर है, इसे फोल्ड करते हैं। फिर इसे एक साइड से फोल्ड करते हैं और इसे दूसरे साइड से भी फोल्ड करते हैं और इसे ऊपर की तरफ ले जाकर फोल्ड करते हैं और फिर इसे पलटकर इस तरफ भी फोल्ड करेंगे और फिर इसे पलटकर इस साइड नीचे की साइड से फोल्ड करेंगे और इस तरफ से भी इसे फोल्ड करेंगे। फिर इसे खोलकर फिर इसे नीचे की साइड से फोल्ड करें और इसे पलटकर फिर नीचे की साइड से फोल्ड करें। ये आप देख सकते हैं। और फिर अब इसे यूँ इस तरह खोलकर, ये देखिए हमारा पेपर बोट रेडी हो गया। ये देखिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाय।